बताइए, भारत में सबसे ज्यादा बरसात कहाँ होती है? जीवा, नीचे का देख रहे हो? जवाब दो। सर, जमीन पर। अच्छा, अब बताओ, पानीपत की लड़ाई कब से शुरू हुई और कब खत्म हुई? सर, पानीपत की लड़ाई पेज नंबर 23 से शुरू हुई थी और पेज नंबर 25 पर खत्म हुई थी। बताओ, 1869 में क्या हुआ था? पता नहीं सर। अरे क्लास में ध्यान दोगे तब पता होगा ना। सन 1869 में गांधी जी का जन्म हुआ था। अच्छा, आप बताओ, 1873 में क्या हुआ था? सर, गांधी जी 4 साल के हो गए थे।